आज हम बात करेंगे आपके NTDU के सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। जैसा कि आपके एग्जाम का रिजल्ट आ चुका है, अभी सबके मन में ये डाउट होगा कि इसमें आगे क्या प्रोसेस होने वाला है और किस में डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, किस में टाइपिंग होगी, किस में DV होगा और किस में क्या आगे पूरा प्रोसेस होगा, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलते हैं सबसे पहले लाइब्रेरी अटेंडेंस में। ये आपके लाइब्रेरी अटेंडेंस है। ये तो आपके कोई जो आपके एग्जाम में कौन इसमें एग्जाम को यानी कि फॉर्म को अप्लाई कर सकता था, वो डिटेल है। आगे देखते हैं आगे आपके प्रोसेस क्या है। देखो, इसमें आपके ओनली सिंगल एग्जाम है लाइब्रेरी अटेंडेंस में। ये आपके ओनली फाइनल मेरिट लिस्ट है, आपकी जो रिजल्ट आया है ये फाइनल मेरिट लिस्ट है। अभी देखते हैं आगे। ये तो ओनली आपकी सिंगल एग्जाम ही है और यहाँ पे लिखा हुआ है द मेरिट लिस्ट शॉल बी डाउन ओनली फॉर कैंडिडेट वो क्वालिफाई ब्राइटन टेस्ट। आपके यानी कि ब्राइटन टेस्ट में आपके मेरिट लिस्ट आपकी बनेगी, ये एकदम कंफर्म उन्होंने कहा गया है। तो आपका रिजल्ट आ चुका है। अभी आगे देखते हैं हम नेक्स्ट पोस्ट के बारे में। नेक्स्ट पोस्ट आपके सीनियर असिस्टेंट। सीनियर असिस्टेंट इसमें आपके देखो, आपके पेपर 2 आपके होने वाला है, डिस्क्रिप्टिव पेपर आपके होने वाला है। इसमें हम देखेंगे कि आपके यहाँ हिंदी या इंग्लिश सब्जेक्ट कौन सी है, वो भी हम देखते हैं एक बार। 15 मिनट एक्स्ट्रा पर ये तो PWD कैंडिडेट के लिए आपके CBT1 एग्जाम हो गया। और डिस्क्रिप्टिव पेपर आपके 200 का आपके होगा और इसका टाइमिंग टाइमिंग आपके 3 घंटे का आपका टाइमिंग होगा। कैंडिडेट विल बी डिस्क्रिप्टिव नॉलेज को साइंटिफिक नॉलेज ऑफ द डिटेल। देखो, इसमें आपके बेसिक नॉलेज ऑफ द कंट्रीब्यूशन और यानी कि जो संविधान है उसके रिगार्डिंग आपके क्वेश्चन पूछे हैं। आपको 30 मार्क्स 3 क्वेश्चन 10 नंबर के आपके मिलेंगे। यानी कि इस टॉपिक को आपको दे लेना, इस टॉपिक से आपको क्वेश्चन वहाँ पे पूछे जाएंगे। यानी कि इन टॉपिक को आपको अच्छे से कवर करना है, तभी आपका सिलेक्शन हो सकता है। ईजी भी आपका आएगा, ईजी आएगा आपके 50 नंबर का, 500 वर्ड का। कोई आपको अच्छा सा कोई टॉपिक दिया जाएगा, अभी वो कौन सा टॉपिक दिया जाएगा वो इसमें लिखा हुआ नहीं है। और यहाँ के मैनर फाइनल लिस्ट आपके क्वेश्चन पेपर वो भी देखो। अभी डाउट होगा कि क्वेश्चन पेपर किस लैंग्वेज में आएगा, तो वो आप देख सकते हैं हिंदी एंड इंग्लिश लैंग्वेज आपको दोनों देखने को मिलेंगे। देख सकते हैं आप, हिंदी और इंग्लिश आपको दोनों लैंग्वेज में आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर आपको देखने को मिलेगा। और फाइनल मेरिट लिस्ट आपके देखो, मेरिट लिस्ट शॉल बी डाउन ऑफ द कैंडिडेट विल क्वालिफाई बोथ ऑफ द पेपर 1 एंड पेपर 2 सेपरेटली ऑफ द मेरिट लिस्ट शॉल बी डाउन ऑफ द बेसिक कॉम्बिनेट स्कोर ऑफ द बोथ पेपर। यानी दोनों पेपर को कंबाइन करके आपकी मेरिट लिस्ट को तैयार किया जाएगा। तो ये आपके हो गया। मुझे लगता है ये आपको डिटेल समझ में आ गई होगी। इसमें आपके डिस्क्रिप्टिव पेपर आप इंग्लिश में पे हिंदी में भी आप दे सकते हैं। तो अभी आगे देखते हैं कौन सी पोस्ट है असिस्टेंट की। पोस्ट कोड ही सर्च कर लेते हैं ना, P0410। तो ये इसका पेपर इसमें भी आपके डिस्क्रिप्टिव पेपर आपके होने वाला है। इसमें आपके 2 घंटे का समय होगा और 150 मार्क्स का आपका पेपर होगा। इसमें भी आपके लगभग वही सेम टॉपिक मुझे लगता है आपके रहने वाले हैं। ये देख सकते हैं आप, इस टॉपिक को आप देख लेना, इसको आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना, तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें कौन कौन से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। इसमें भी आपकी मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी वो भी आप देख सकते हैं। पेपर दोनों पेपर पे आपके क्या बोलते हैं मेरिट लिस्ट आपके बनेगी काउंट करके। आगे देखते हैं लेबोरेटरी अटेंडेंस। ये लेबोरेटरी अटेंडेंस का आ गया। आगे एक बार और जाते हैं, ये आ गया इसका है। ये आपका ओनली सिंगल एग्जाम था, ये सिंगल एग्जाम आपके कंप्लीट हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है। अभी आपके क्या आगे होगा वो देखते हैं। इसके आगे आपके कोई भी नहीं, आपका ओनली देखो फाइनल मेरिट लिस्ट आपके CBT1 पे आपके ओनली कैंडिडेट और क्वालिफाइड राइटिंग टेस्ट आपके मेरिट लिस्ट आज जारी हो चुकी है। अभी इसके आगे आपके क्या प्रोसेस है, एप्लीकेशन वर्किंग ऑन द कंट्रोल डेली वेज ऑफ बेसिक ऑफ द डेली ऑफ द 86
तो यानी कि अभी आपके सीधे आपके डीवी होने वाला है, आपके डीवी होगा और उसके बाद आपके मेडिकल होगा। मेडिकल में अगर आपके थोड़े बहुत भी अगर आप करेक्शन है तो आपको वहाँ से निकाला जा सकता है। अपने जो भी डॉक्यूमेंट है उनको सही तरीके से करा लेना, आपको आगे कोई भी परेशानी ना हो। और जूनियर असिस्टेंट और असिस्टेंट में भी आप देख सकते हैं, इसमें भी आपके लगभग टाइपिंग होने वाली है। देखो जूनियर असिस्टेंट आ गया, इसमें आपके इजी एंड कंपैरिजन टेस्ट आपके होने वाला है, यानी कि कंप्यूटर के नॉलेज के बारे में आपको पूछा जाएगा। और इसमें आपके टाइपिंग भी आपके होने वाली है, यानी कि मुझे लगता है आपके इस पेपर 2 के साथ ही आपके स्किल टेस्ट भी आपके दिया जाएगा, ऑन स्पॉट टाइपिंग टेस्ट, यानी कि दोनों साथ में आपके होंगे। क्वालिफाई 35 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी, ये आपको करने हैं। आपके जो ये पेपर है दोनों, इसमें जूनियर असिस्टेंट और जूनियर असिस्टेंट स्टूडेंट दोनों में, तो पूरी डिटेल मैंने आपको बता दी है। देखो वेटिंग लिस्ट का ये इशू है कि देखो इसमें आपके जो कैंडिडेट है, देखो बाकी तो कुछ कह नहीं सकते, जैसे जूनियर असिस्टेंट है, मैं आपको लेबोरेटरी की वेटिंग लिस्ट के बारे में बता दूं, तो इसमें आपके वेटिंग लिस्ट के चांस आने के बन सकते हैं, क्योंकि ओनली जितनी सीटें हैं उतनी कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया है। तो निश्चित तौर पर कुछ न कुछ तो कैंडिडेट जरूर रिजेक्ट होंगे, यानी कि कोई डीवी में रिजेक्ट होगा तो कोई मेडिकल में रिजेक्ट होगा, और उनको सीटों को वापस भरने के लिए वेटिंग लिस्ट को निकाला जा सकता है। जहाँ तक मुझे लगता है 90% चांस है कि वेटिंग लिस्ट आने के पूरे चांस है। तो थोड़ा सब्र कर सकते हैं आप 1-2 महीने का, क्योंकि जब इनके डीवी होगा तब आपके वापस डीवी कंप्लीट होने के बाद आपके वेटिंग लिस्ट आने के चांस बन सकते हैं। और डीवी कब तक हो सकता है और आपके टाइपिंग टू वगैरह ये डिस्क्रिप्टिव कब तक हो सकता है, देखो अभी आपके पास लगभग 1 महीना, लगभग 25 दिन से लेकर 2 महीने के भीतर आपके कभी भी आपके होने के चांस बन सकते हैं। अभी वो कितना लेट करेंगे, मुझे लगता है 25 से दिन से लगभग 2 महीने के बीच में आपके हो जाएगा। तो अभी आपके जुलाई चल रहा है, जुलाई 5 जुलाई समथिंग हो चुकी है मुझे लगता है, 5 जुलाई, तो अभी आपके लगभग अगस्त के एंड तक आपके होने के चांस बन सकते हैं, चाहे आपके पास डिस्क्रिप्टिव पेपर हो या फिर आपके टाइपिंग वाला पेपर हो सकता है कि जो आपके पहले बचे हुए एग्जाम हो वो भी कंडक्ट हो, तो अभी थोड़ा पूरा कंफ्यूजन बना हुआ है, तो आप अपनी तैयारी करते हुए अभी से चले, क्योंकि ऐसा मौका आपको बार बार मिलने वाला नहीं है। और तो सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है, अगर और कोई आपके मन में डाउट होता है तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।